શહેરના બ્રિજને લઈને વિપક્ષ દ્વારા આક્ષેપ કરવામાં આવ્યો છે બ્રિજ પ્રોજેક્ટ વિવાદિત છે હાલ શહેરમાં તેર બ્રિજ બની રહ્યા છે તેર બ્રિજની કુલ અંદાજીત રકમ નવસો સિત્તેર ઓગણીસ કરોડ હતી એમસી દ્વારા તેમાં એકસો બ્યાસી કરોડનો વધારો કરી અગિયારસો ને ત્રેપન કરોડ કરવામાં આવી છે શા માટે એટલો મોટો વધારો કરવામાં આવ્યો છે તેને લઈને સવાલો ઉઠી રહ્યા છે ત્યારે આ મામલાના સંદર્ભમાં કોંગ્રેસના વિપક્ષ નેતા શહેઝાદ ખાન પઠાણે બ્રિજ પ્રોજેક્ટમાં ભ્રષ્ટાચાર હોવાની આશંકા વ્યક્ત કરી છે

सबसे बड़ी बात तो यह है कि हाटकेश्वर जैसे ब्रिज के भ्रष्टाचार के बाद गुजरात में मोरबी कांड के बाद गंबेरा पुल दुर्घटना के बाद भी ब्रिज प्रोजेक्ट सुधरने का नाम नहीं ले रहा है लगातार विवादित चीजें ब्रिज प्रोजेक्ट की सामने आती है कुछ ही दिन पहले बिना इंस्पेक्शन किया ऐसे सुभाष ब्रिज पर स्पान टूटने से ब्रिज को बंद कर देना पड़ा उसका सबसे बड़ा कारण यह था कि ब्रिज प्रोजेक्ट ने अपना जो काम था वो ठीक से नहीं किया और यानी कि इंस्पेक्शन नहीं किए गए थे ऐसे ही कुछ आंकड़े कांग्रेस पार्टी आज मीडिया के माध्यम से अहमदाबाद शहर की जनता को बताना चाहती है कि फिलहाल में तेरह ब्रिज प्रोजेक्ट का निर्माण और कार्य चल रहे हैं जिसमें अंदाज रकम जो बनाई गई थी उन तेरह ब्रिज में उसकी अंदाज रकम नौ करोड़ रुपए थी जिसको अहमदाबाद मुंसिपल कॉरपोरेशन ने ब्रिज प्रोजेक्ट ने एक करो, करोड़ करोड़ रुपए की बढ़ोतरी कर उन ब्रिज को जिनको नौ करोड़ में काम करना था उन कॉन्ट्रेक्टरों को एक करोड़ रुपए की बढ़ोतरी कर एक करोड़ रुपए में काम दिए गए हैं सबसे बड़ी बात तो ये आती है कि इतनी बड़ी बढ़ोतरी देना क्यों कॉन्ट्रेक्टरों को इतना बड़ा काम दिया जाता है और इतनी बढ़ोतरी क्यों दी जा क्यों दी जाती है उसका सबसे बड़ा उदाहरण यह आता है कि पांजरा पोल फ्लाईओवर की बात की जाए तो बासठ पॉइंट उनचालीस करोड़ की अंदाज रकम कॉरपोरेशन द्वारा बनाई गई थी जिसमें छब्बीस टका बढ़ोतरी कर यानी कि सोलह पॉइंट तेईस करोड़ रुपए बढ़ोतरी कर इटोत्ते करोड़ रुपए में उस ब्रिज का कार्य दिया गया वैसे ही असारवा ब्रिज की बात की जाए तो पैसठ करोड़ रुपए उसकी अंदाजित रकम बनाई गई थी जिसमें उन्नीस करोड़ रुपए की बढ़ोतरी कर उसे चौरियासी करोड़ रुपए में ब्रिज का कार्य दिया गया सबसे बड़ी बात यह आती है कि कॉन्ट्रेक्टरों को इतनी बढ़ोतरी कर काम यदि दिया जाता हो और फिर भी कॉन्ट्रेक्टर काम ठीक से ना करता हो ब्रिज प्रोजेक्ट इंस्पेक्शन ना करता हो हटकेश्वर और सुभाष ब्रिज जैसी घटनाएं सामने आती हो तो कांग्रेस पार्टी का यह मानना है कि ये जो एक करोड़ रुपए की सिर्फ इन तेरा ब्रिज में जो बढ़ोतरी कर कॉन्ट्रेक्टरों को दिया जा रहा है तो ब्रिज प्रोजेक्ट कहीं ना कहीं भ्रष्टाचार की बड़ी शंका में आता है सामने और ये एक करोड़ जो कांग्रेस पार्टी ये मानती है कि जनता के टैक्स का पैसा है वो कॉन्ट्रेक्टरों की झोली में देने का कार्य ब्रिज प्रोजेक्ट लगातार करते आ रहा है एक तरफ अहमदाबाद म्यूनिसपल कॉरपोरेशन शहर की जनता को प्राथमिक सुविधा तो नहीं दे पाता लेकिन अब ट्रैफिक की समस्या से भी उसका निराकरण अहमदाबाद म्युनसिपल कॉरपोरेशन नहीं निकाल पा रहा है अहमदाबाद शहर में लगातार ट्रैफिक की समस्या दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है जिसकी सबसे बड़ी वजह खुद अहमदाबाद म्यूनसिपल कॉरपोरेशन बना हुआ है अभी फिलहाल में अहमदाबाद शहर में ऐसे मुख्य तीन ब्रिज सुभाष ब्रिज हो असारवा ब्रिज हो और ब्रिज ये तीनों ब्रिज बंद हालत में है इसके कारण वहाँ की जो जनता है उन पर लगातार ट्रैफिक की समस्याएं आ रही है और ब्रिज प्रोजेक्ट के द्वारा जो भी ब्रिज का निर्माण किया जाता है सबसे बड़ी बात तो यह है कि जब वर्क ऑर्डर दिया जाता है कॉन्ट्रेक्टर सिर्फ अधिकारियों के साथ और नेताओं के साथ मिलकर खात्मुहूर्त तो करते हैं फोटो सेशन तो करते हैं लेकिन कार्य जब पूर्ण और समाप्त करने की बात आती है तो समय मर्यादा पे काम पूरा नहीं होता जिसके कारण अभी भी अहमदाबाद शहर में ऐसे कई ब्रिज है जिनका कार्य निर्माण पर है लेकिन समय पर पूरे नहीं हुए जिसके कारण विविध जगहों पर ट्रैफिक की समस्या लगातार बढ़ती जा रही है कांग्रेस पार्टी ये मांग कर रही है कि जिस प्रकार से अचानक सुभाष ब्रिज को बंद कर देना पड़ा कांग्रेस पार्टी ये समझती है कि जो भी ब्रिज के कार्य जो धीमी गति पर चल रहे हैं उसे तात्कालिक जल्द से जल्द खत्म करने में आए ताकि अहमदाबाद शहर की जनता को ट्रैफिक की समस्याओं का सामना ना करना पड़े अभी पठान पांजरापोड़ ब्रिज बासठ पॉइंट

મહાનગર પાલિકાની અંદર ત્રાણું જેટલા બ્રિજ આવેલા છે દસ બ્રિજ નું કામ ચાલુ છે જેની અંદર મકરબા ખાતે બ્રિજ હોય

જે અંદાજ જે ટેન્ડર આપવામાં આવ્યું હતું એ પ્રમાણે એના કામગીરી પ્રગતિમાં છે કેટલાક બ્રિજ સાહીઠ ટકા પૂરા થયા છે કેટલાક બ્રિજ એસી ટકા પૂરા થયા છે કેટલાક બ્રિજનું કામ નેવું ટકા પૂરું થયું છે બે હજાર છવ્વીસના એન્ડ સુધીમાં મોટા ભાગના બ્રિજ આ બધા પૂરા થશે અને જ્યારે બ્રિજ પૂરા થાય ત્યારે એનું ફાઈનલ બિલ અને એનું પેમેન્ટ થતું હોય છે એનું ઓડિટ પણ થતું હોય છે જે ટેન્ડર પ્રમાણે વર્ક ઓર્ડર આપવામાં આવ્યો હોય એ આધારે જ પેમેન્ટ કરવામાં આવતું હોય છે પરંતુ વિપક્ષ પાસે કોઈ મુદ્દો ન હોવાથી ખોટા ખોટા વાહિયાત જે આક્ષેપ કરવામાં આવે છે તેને હું નકારી કાઢું છું અને આ આક્ષેપ બે બુનિયાદ છે લોકો ટ્રાફિકની સમસ્યાથી મુકાય ગયા છે તો એ બાબતનું ટ્રાફિક સરકારે કારણે કેટલાય વિજો વાқты જે સમય મર્યાદાને પૂરી કે છતાં કામ કર્યું સામાન્ય રીતે જે બ્રિજનું હાલ કામ ચાલુ છે તેના ઇન્સ્પેક્શન કરીને જળપથી પૂરા થાય તદ ઉપરાંત ચિમનભાઈ બ્રિજનો વાઇડનિંગનો કામ ચાલુ છે સારંગપુર બ્રિજ